भाई लोग, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में वन साइड विश की। तो आज हम आपको बताने वाले हैं 65,000 तक का पीसी बिल्ड। 55,000 तक का पीसी बिल्ड। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारी लिस्ट में फर्स्ट है हमारा पीसी का दिमाग, मतलब प्रोसेसर। हमने प्रोसेसर चूज किया है AMD का Ryzen 5 3600 डेस्कटॉप प्रोसेसर। इस प्रोसेसर के साथ हम क्यों गए, क्योंकि इसमें 6 कोर और 12 थ्रेड्स है। मतलब आप गेमिंग को आराम से रन कर देगा 180p में, और आपको मल्टीटास्किंग में बहुत हेल्प हो जाएगी। मतलब मल्टीटास्किंग के लिए 6 कितने ज़्यादा कोर्स होंगे इतनी मल्टीटास्किंग आप आराम से कर सकते हो। ये बेस क्लॉक्ड है तो 3.6 मेगाहर्ट्ज तक। मैं अगर आप ओवर क्लॉकिंग करना चाहते हो तो आप 4.2 मेगाहर्ट्ज तक आराम से कर सकते हो। तो भाई दूसरा कंपोनेंट है हमारे पीसी का, वो है रैम। इस मतलब 65,000 में आपको कम से कम 8 GB रैम तो लगाना पड़ेगा, लेकिन हम 16 GB की दो रैम एक 8 GB के दो रैम स्टिक इस्तेमाल करने वाले हैं। कॉर्सर की तरफ से आने वाले ये 8 GB रैम स्टिक्स है। आपके आराम से मतलब RGB इफेक्ट आपको आराम से दे देंगे। मैं RGB की तरफ मतलब जाना नहीं चाहता था, क्योंकि ज़्यादा RGB मतलब इतना RGB के लिए एक्स्ट्रा मनी खर्चा नहीं करना चाहता था, क्योंकि एक बजट बिल्ड है। लेकिन मेरे को अच्छे ऑफर में ये मिल गया, 8,000 के ऑफर में। कुछ ज़्यादा मतलब प्राइस ये एक्सीड नहीं हो रहा, तो मेरे को अच्छा ऑफर में मिल गया। मैंने इस बिल्ड के लिए ये इस्तेमाल कर लिया है। तो भाई ये हमारे पीसी की बॉडी मतलब मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड में मतलब आपको हर एक चीज़ मिलेगी। अगर 11,000 के प्राइस में हर एक चीज़, मतलब सिर्फ 11,000 के प्राइस में आपको हर एक चीज़ मिलेगी। आपको 4 रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं आराम से। ये मदरबोर्ड सपोर्ट करता है 64 GB की रैम मेमोरी को आराम से ये हैंडल कर लेगा। और ये मदरबोर्ड के साथ मैं क्यों गया, मतलब अगर आप ओवरक्लॉकिंग भी आपके प्रोसेसर को करना चाहते हैं तो आप इस मदरबोर्ड के साथ अगर जाओगे तो फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती है। तो भाई इसमें आपको ग्राफिक कार्ड का और 4 रैम स्लॉट्स आपको आराम से देखने को मिल जाते हैं। इस बजट में अगर 65,000 का बजट है तो 64 या 32 GB मेमोरी तो चाहिए ही चाहिए। तो भाई बढ़ते हैं अपने दूसरे कंपोनेंट की तरफ। तो भाई अगला कंपोनेंट है हमारे पीसी का जान शान माना जाने वाला ग्राफिक कार्ड। अगर आप गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हो, अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड नहीं है तो भाई कर क्या रहे हो, ग्राफिक कार्ड ले लो जल्दी से जल्दी। तो भाई इस ग्राफिक कार्ड में आपको मतलब भाई कस्टम प्लेट मिल जाती है देखने को पीछे। इस प्राइस के अंदर 12,850 के प्राइस के अंदर आपको कस्टम प्लेट देखने को मिल जाती है। और मतलब इस 1050 Ti 4 GB OC एडिशन ग्राफिक कार्ड है। अगर आप आपके या 4 इयर्स के बाद के भी अगर आप हाईटेक गेम्स खेलना चाहते हो तो आप 180p के हाई सेटिंग्स में या आराम से उस गेम्स को आराम से रन कर देगा। तो भाई अगर आप फ्यूचर का कुछ सोच रहे हो तो चिंता मत करो, ये ग्राफिक कार्ड आपके लिए मोर देन एनफ होगा। तो भाई इस ग्राफिक कार्ड में देखो आपको HDMI पोर्ट में नॉर्मली ऐसे देखने को मिल जाता है। इस ग्राफिक कार्ड को 2 फैंस पावर मतलब कूल करते हैं भाई। भाई हम पावर सप्लाई में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं चाहते, क्योंकि ग्राफिक कार्ड है हमारा मतलब बहुत पावरफुल है। अगर वो आपको ग्राफिक कार्ड चलाना है तो आपको बहुत पावर सप्लाई में कुछ भी नहीं सोचना है। आपको बस भरोसा करके VS 550 वॉट्स का तो चाहिए ही चाहिए भाई। लेकिन अगर आप 500 वॉट्स का लिए तो मोर देन अनफ है। अगर आप फ्यूचर के लिए मतलब अपग्रेड करना चाहते हो आपको प्रोसेसर को या ग्राफिक कार्ड को, आपको 550 वॉट तो चाहिए। ये मतलब नॉन मॉड्यूलर पावर सप्लाई है। 80 प्लस पावर, 80 प्लस गोल्ड है, ब्राउन से 80 प्लस एफिशिएंसी है, रन्स कलर एंड यूज। भाई ये क्या पढ़ रहा हूँ मैं। ये पावर सप्लाई आराम से आपको 550 वॉट्स में आराम से आपको बहुत मस्त आपके ग्राफिक कार्ड को और आपके पीसी को रन कर देती है। तो भाई बात कर लेते हैं इसके पीसी के स्टोरेज के बारे में। तो भाई हमने स्टोरेज के लिए लिया है 1 TB की एक हार्ड डिस्क, सेटा हार्ड डिस्क
3.5 इंच की सेटा हार्ड डिस्क 2 इयर्स की वारंटी के साथ आने वाली सेटा हार्ड डिस्क हमने इधर ली है। और हम यहाँ SSD भी यूज़ करने वाले हैं। तो 240 GB की SSD है, सर्कल की तरफ से आने वाली 240 GB की SSD। ये भी सेटा से पावर खींचती है। तो भाई ये हमारे पीसी का कैबिनेट होने वाला है। तो भाई इस कैबिनेट की जितनी भी तारीफ करो ना उतनी कम है भाई। आपको 4000 के प्राइस में ये 4 RGB फैंस आपको देखने को मिलते हैं इसमें। भाई अगर आप 4 RGB फैंस ऐसे ही खरीदने जाओगे तो ऐसे ही आपको 3000 मिल जाएगा, लेकिन भाई इन्होंने 4200 पे सारा का सारा कैबिनेट ही दे दिया है। तो भाई इसके साथ आपको मतलब इधर भी मैग्नेटिक शेयर मिलेगी आपके डेस्क को ये करने के लिए। और इसमें मतलब इस केस में आप अपने ग्राफिक कार्ड को वर्टिकली भी खड़ा कर सकते हो। देखिए इधर इधर स्लॉट्स दिए हैं वर्टिकली खड़ा करने के लिए अपने ग्राफिक कार्ड्स को। और आपको मतलब केबल मैनेजमेंट करनी हो तो भाई इस केस के साथ आपको मतलब कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको इतना बड़ा PSU श्राउड और हार्ड डिस्क स्टोरेज के लिए भी आप इधर स्पेस देख सकते हो। अब अगर आपको वायर राउट करके घुमा घुमा के अगर आपको केबल मैनेजमेंट करनी है तो भाई इस केस से बेहतर हो ही नहीं सकता। और आपको डबल SSD पे लगाना है तो इसके लिए भी इधर देखिए इसके लिए भी पोर्ट्स दिए हुए हैं। तो भाई इस अ, मतलब RGB आपको मतलब मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करने नहीं मिलती आपको। RGB का मतलब इधर ही आपको ऑप्शन आ जाएगा। आप इधर से कुछ 7-8 मोड्स के अंदर आराम से बिल्ड कर सकते हो। तो भाई इस वीडियो के लिए बस इतना ही। बहुत ही मतलब छोटी वीडियो है। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना। तो भाई मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।